Bernie welcomes you all in my video lecture of entrepreneurship development. Students, in previous video we studied the first unit of entrepreneurship development, that is entrepreneur. Okay, now in this video we discuss the second unit of entrepreneurship development subject is entrepreneurship. Okay, in this video we discuss the concept, meaning and definition written by various authors. Okay, entrepreneurship is the ability and readiness to develop, organize and run a business enterprise along with any of its uncertainties in order to make a profit. Okay, concept of entrepreneurship. Entrepreneurship refers to the process of creating new enterprise and bearing any of its risk with the view of making profit. क्या करता है entrepreneurship? Refer किसको करता है? To the process of creating new enterprise. Okay, not the same. Creating new enterprise and bearing any of its risk. जो कुछ भी risk है वो भी bear करना पड़ता है entrepreneurship को, with the view of making the profit. क्या ध्यान में रखना पड़ता है उसको? कि हमें आगे जाके profit मिलेगा, लेकिन starting में उसे क्या करना पड़ेगा? रिस्क जो है वो बेयर करना पड़ेगा. ओके, इट इज एन एक्ट ऑफ सीकिंग इन्वेस्टमेंट एंड प्रोडक्शन अपॉर्चुनिटी, डेवलपिंग एंड मैनेजिंग अ बिजनेस वेंचर सो एज टू अंडरटेक प्रोडक्शन फंक्शन, अरेंजिंग इनपुट्स लाइक लैंड, लेबर, मटेरियल एंड कैपिटल, इंट्रोड्यूसिंग न्यू टेक्निक्स एंड प्रोडक्ट्स, identifying new sources for the enterprise. Okay, it comprises of numerous activities involved in conception, creation and running an enterprise. Okay, meaning of the capacity and willingness to develop, organize and manage a business venture along with any of its risks in order to make a profit. Okay, entrepreneurship is a creative activity. It is the ability to create and build something from practically nothing. Entrepreneurship is the attitude of mind to seek opportunities, take calculated risks and derive benefits by setting up a venture. Okay, क्या है meaning, क्या है entrepreneurship का? उसमें क्या चाहिए? Capacity चाहिए, willingness चाहिए. क्या करने के लिए? Develop करने के लिए, organize करने के लिए और business venture manage करने के लिए. Okay, उसके साथ क्या चाहिए? Along with any of its risk in order to make a profit. Clear? Entrepreneurship, next meaning में क्या बताया है? Entrepreneurship क्या है? एक creative activity है. Creative, कुछ तो नया, कुछ तो अलग, कुछ तो innovative. Okay, it is the ability to create and build something from practically nothing. जो practically फिलहाल तो नहीं है, लेकिन वो आने वाला है, कुछ तो नया उभरने वाला है. ओके, सो ये एंटरप्रेन्योरशिप में वो एबिलिटी होती है टू क्रिएट एंड बिल्ड समथिंग फ्रॉम प्रैक्टिकली नथिंग. ओके, एंटरप्रेन्योरशिप इज द एटीट्यूड ऑफ माइंड टू सीक अपॉर्चुनिटीज. माइंड सेट करता है, वो सीक करता है क्या करने के लिए? अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ मुझे मिलने वाले हैं, सामने कौन से आने वाले हैं, ये उसको एटीट्यूड माइंड में रखना पड़ता है. टेक कैलकुलेटेड रिस्क, रिस्क लेनी है लेकिन कैलकुलेटेड, जितनी
अपनी पहुंच है उतनी ही रिस्क लेना एंड डिराइव बेनिफिट्स बाय सेटिंग अप अ वेंचर। एंटरप्राइज जो है, बिजनेस जो है, वो सेटअप करने के लिए बेनिफिट्स कहाँ कहाँ से मिलेंगे वो भी सोचना पड़ता है। ठीक है, ये है एंटरप्रेन्योरशिप का मीनिंग। ओके, देन वेरियस ऑथर्स रिटन डेफिनेशन ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप। ओके, वी कैन गो थ्रू दिस। फर्स्ट डेफिनेशन, एंटरप्रेन्योरशिप इज द अटेम्प्ट टू क्रिएट वैल्यू थ्रू रिकग्निशन ऑफ बिजनेस अपॉर्चुनिटी, द मैनेजमेंट ऑफ रिस्क टेकिंग अप्रोप्रिएट टू द अपॉर्चुनिटी एंड थ्रू द कम्युनिकेटिव एंड मैनेजमेंट स्किल्स टू मोबिलाइज ह्यूमन फाइनेंशियल एंड मटेरियल रिसोर्सेज नेसेसरी टू ब्रिंग अ प्रोजेक्ट टू फ्रूशन। ओके, ये डेफिनेशन जो है वो 1984 में की है काउ एंड स्टीवेंसन ने। ओके, नेक्स्ट डेफिनेशन है इन द ओपिनियन ऑफ एच कोल। ओके, एच कोल जो है वो ऑथर है, उनका ओपिनियन उन्होंने डेफिनेशन के स्वरूप में लिखा है। एंटरप्रेन्योरशिप इज द पर्पसफुल एक्टिविटी ऑफ एन इंडिविजुअल और अ ग्रुप ऑफ एसोसिएटेड इंडिविजुअल्स undertaken to initiate, maintain or aggrandize profit by production or distribution of economic goods and services. Very simple and clear definition written by A.H. Cole, that is entrepreneurship is a purposeful activity. Okay, kuch aise waise nahi, purposeful activity of an individual or a group of associated individual. एक individual मतलब एक का एक जो है वो बनाता है enterprise या सब मेल के एक associate होके, मतलब एकत्रित होके सब कुछ तो अलग जो है वो बनाते हैं। okay, लेकिन क्या purposeful activity होनी चाहिए, unnecessary हम जो है अननेसेसरी इंडिविजुअल्स जो है वो अगर इकट्ठे आए और पर्पसफुल एक्टिविटी नहीं बना पाए तो वो एंटरप्रेन्योरशिप नहीं हो जाएगा। ओके, सो बिजनेस जो है वो सेटअप नहीं हो पाएगा। ओके, सो पर्पसफुल एक्टिविटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट लाइन। अंडरटेकन टू इनिशिएट मेंटेन एंड एग्रीटाइज प्रॉफिट, डाइज में प्रॉफिट होना चाहिए। ओके, मेंटेन होना चाहिए। ओके, इनिशिएट मतलब फर्स्ट उनका प्रेफरेंस क्या होना चाहिए, टू मेक अ प्रॉफिट। कहाँ से, बाय प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इकोनॉमिक गुड्स एंड सर्विसेज। ओके, अंडरस्टैंड। नेक्स्ट डेफिनेशन, अकॉर्डिंग टू जोसेफ एच बेटर 1939 में उन्होंने डेफिनेशन जो है वो लिखे हैं। Entrepreneurship is based on purposeful and systematic innovation. It includes not only independent businessmen but also company directors and managers who actually carry out innovative functions. Okay, kya bataya hai Schumpeter ne? Entrepreneurship is based on purposeful and systematic innovation. Systematic होना चाहिए, नहीं तो क्या होता है उसमें, अगर सिस्टमेटिक नहीं हो, अगर कौन सा भी जो एंटरप्राइज है वो सिस्टमेटिक नहीं हो तो वो सक्सेसफुल नहीं होता है। ओके, इट इंक्लूड्स नॉट ओनली द इंडिपेंडेंट बिजनेसमैन बट आल्सो कंपनी डायरेक्टर्स एंड मैनेजर्स हु एक्चुअली कैरी आउट इनोवेटिव फंक्शंस। मतलब सिर्फ बिजनेसमैन ही नहीं, कंपनी के डायरेक्टर्स और मैनेजर्स वो भी कैरी आउट कर सकते हैं इनोवेटिव फंक्शन को। ऐसे कौन बोल रहा है, तुम और हम नहीं बोल रहे हैं, ऐसे जोसेफ पीटर ने बोला है। ओके, नेक्स्ट जो डेफिनेशन है वो है रॉबर्ट डी हिस्ट्रिच एंड माइकल पी पीटर्स, उन्होंने 1998 में ये डेफिनेशन की है। द सीड एंटरप्रेन्योरशिप इज द प्रोसेस ऑफ क्रिएटिंग समथिंग न्यू
with value of devoting the necessary time and effort, assuming the accompanying financial, psychic and social risk, and receiving the resulting rewards of monetary and personal satisfaction and independence. Okay, very systematic or clear definition likhi hai Robert D. Fritsch ne and Michael P. Peters ne. Okay, so kya bola hai unhone ki entrepreneurship is a process hai ye. Entrepreneurship kya hai? It is a process of creating something new. कुछ तो नया करने की प्रोसेस है विथ वैल्यू. उससे उसके साथ क्या आना चाहिए? वैल्यू. क्या कैसी वैल्यू? बाय डिवोटिंग द नेसेसरी टाइम एंड एफर्ट. उसमें उसका टाइम भी होता है और एफर्ट भी लगती है. एज्यूमिंग द अकम्पनिंग फाइनेंशियल साइकिक एंड सोशल रिस्क एंड रिसीविंग द रिजल्टिंग रिवार्ड्स ऑफ मॉनिटरी एंड पर्सनल सेटिस्फैक्शन एंड इंडिपेंडेंस. ओके, क्योंकि भविष्य में क्या होना चाहिए कि जो कुछ बिजनेस जो सेटअप किया हुआ है वो फाइनेंशियल स्टेबल होना चाहिए, उसमें सोशल रिस्क भी इन्वॉल्व होनी चाहिए, उसमें अगर अच्छा बेनिफिट हो, प्रॉफिट ज़्यादा हुआ तो अवार्ड्स रिवॉर्ड्स भी मिलने चाहिए मॉनिटरी काइंड में या और किसी काइंड में. ओके, एंड पर्सनल सेटिस्फैक्शन मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टूडेंट्स, पर्सनल सेटिस्फैक्शन एंड इंडिपेंडेंस ये मिलता है एंटरप्रेन्योरशिप के प्रोसेस से. ओके, आई होप यू ऑल गेट द क्लियर आइडिया अबाउट एंटरप्रेन्योरशिप. इफ़ यू हैव एनी डाउट यू प्लीज़ टेक्स्ट मी, आई डेफिनेटली गेट बैक टू यू. ओके, we will be meet shortly in my next video lecture. Till then, take care. Thank you.